अपरंपार ओंकार अनादि अनंत अथांग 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 अपरंपार नाद ब्रह्म परमेश्वर नाद ब्रह्म परमेश्वर सगुण रूप साकार ओंकार अनादि अनंत अथांग अपरंपार ओंकार अनादि अनंत अथांग अपरंपार सूरश्रवण स्वरगंधित आश्वासन तिमिराच गर्भेश्वर तिमिराच गर्भेश्वर तेजोमय ओंकार ओंकार अनादि अनंत अथांग अपरंपार ओंकार अनादि अनंत अथांग
जय श्री माता जी। ईस्टर डे के इस शुभ दिन पर उपस्थित सभी भाई और बहनों को हार्दिक शुभकामनाएं। आज के पूजन की शुरुआत हम श्री माता जी को नतमस्तक होके कलेक्टिव बंधन लेते हैं। ऑल द ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आर वेलकम इन टुडेज ऑस्पिशियस डे ऑफ ईस्टर डे। लेट्स हैव कलेक्टिव बंधन। तीन महामंत्र तत्पश्चात श्री गणेश मंत्र। Thank you.
संतुलन करने हेतु दोनों हाथ जमीन पर, चित्त सहस्रार दोनों हथेलियों पर और मध्य मूलाधार चक्र पर। श्री माता जी, आपके श्री गणेश शक्ति की परम कृपा में हमारे सभी चक्र और नाड़ियों का असंतुलन दूर हो, कृपावंत होकर हमें संतुलन प्रदान करने की कृपा करें। धीरे से दोनों हाथ गोद में, चित्त सहस्रार और मध्य मूलाधार चक्र में श्री गणेश गौरी साक्षात का मंत्र लेते हैं। चित्त बाह्य हृदय में लेते हैं और सहस्रार पर श्री माता जी, कृपावंत होकर हमारे हृदय में सदैव विराजमान रहे। आपके श्री चरणों से बहने वाले परम चैतन्य से हमारा हृदय शुद्ध हो, विशाल हो, विश्वात्मक हो। श्री माता जी, आपका पूजन, आपके श्री चरणों का पूजन हमारे हृदय में हम सभी को प्रदान करें। श्री शिव पार्वती साक्षात का मंत्र लेते हैं यहाँ पर। चित्त आज्ञा चक्र पर लेते हैं। परम पूज्य श्री माता जी, आप ही साक्षात आज्ञा चक्र स्वामिनी हो। आपकी परम कृपा में सामूहिकता का आज्ञा चक्र पूर्ण रूप से
शुद्ध हो, संतुलित हो। हमारे अंदर प्रेम, करुणा तथा क्षमा का धर्म पूर्णतया प्रस्थापित हो, कार्यान्वित हो। श्री जीजस मेरी माता का मंत्र लेते हैं यहाँ पर। चित्त सहस्रार पर श्री माता जी कृपावंत होकर हमें निर्विचारिता प्रदान करने की, निर्विकल्पता प्रदान करने की कृपा कीजिए। ध्यान की इसी स्थिति में हम श्री माता जी की अमृतवाणी ग्रहण करते हैं। आज की अमृतवाणी है, यू मस्ट फॉरगिव। दिल्ली, नागपुर, इंडिया से है ये, और इसकी तारीख है 23 मार्च 2008। I don't know how you have managed to come. Otherwise, it's a very important day today for all of us, because you know how Christ died. He was crucified, he was put on the cross, and then he died. It's wonderful the way he said, about you people, we are for forgiveness from God. What we have to learn from his life is the way he knew how to forgive all of us. We have to also forgive people.
That seems to be very difficult for people to forgive. And if they are angry, they are angry. They cannot forgive. Then you have to move Sahaja-yogis. Sahaja-yogis must forgive. It's very important. Because that is the power you have got from Christ to forgive. Human beings make mistakes. That is a part of their life. But at the same time, as Sahaja-yogis, you must remember that you have to forgive. That is much more important than getting angry. So to forgive people for doing something wrong according to you or according to God, you have to forgive. And you will be surprised that forgiveness is such a great satisfying quality. If you can forgive people, we become extremely pure. Because the dirt of the anger that is in the earth goes out. So to forgive is the biggest blessing human beings have. Even Christ said the same thing. They forgive them because they don't know what they are doing. So if Christ had to say, so what about you? We are ordinary human beings. And if we have done mistakes, people can get angry and upset with you. But the best thing for you is to forgive. Forgive for doing something that should not have been done. This was the biggest quality of Christ, that he knew how to forgive. And he forgave people who had made horrible mistakes. Still he forgave them because he loved them. And that is what we should also forgive. Today is a special day for that. Special day for forgiveness. And that is why I said, whatever you may think, it's very late, but we'll have a meeting. Because I didn't want to miss the time. Forgiveness comes by people who are very generous, who are good-hearted. You, everybody makes mistakes, and so we can also make mistakes. But that means we have a right to forgive, and we have a heart to forgive. If we don't have them, we are not Sahaja-yogis. We must learn to forgive. And forgive without any remark behind it. Today is a very special day because that's what Christ did. He was one of the most powerful deities. Or God, as we can say. Poor God. He could do anything. He could punish them
all of them for misbehaving. But what did he say? He said, I forgive. And he asked God also to forgive. So, whatever may be your powers, whatever you might have achieved, you are lying. Whatever position you might be occupied. But you must learn the way to forgive. Otherwise you are nowhere near fire. You must learn to forgive. That's a very great quality. If you can forgive, all the time forgive. And that's why today I wanted to greet you all. So I did, eh? I wanted to meet you all and tell you that today is a day to forgive. That doesn't mean you sit down and think, oh, how many people have to forgive. That would be absurd. But something that haunts your mind. And you think you have been troubled and you have been put to trouble. Then just think that you don't know how many powers you have and you can't even forgive. When you have got all these powers, the greatest power you have got is to forgive. And today is the day of forgiving. Forgiving people whom you think they have done wrong to you, or they have been unkind to you. Please try to remember how many you are still angry. Just forgive them. Then you have punished them. If you forgive them from your heart, then you have punished them. You have given them back whatever they wanted, they deserved. So this is not a very difficult thing. To forgive. But people think it's very difficult to forgive. Because they have certain great understandings about themselves. And then they think, how can they forgive? I don't know what things upset you. Anything can upset you. After all, you are all realized souls. You have got your second birth. And you are special people. So you should have a special quality. And the special quality is to forgive. To forgive. Not to go on remembering on what things you should be angry. And you should be upset. But just to remember what things you have to forgive. Just forgive. For what? Is practical thing. Most practical. Supposing somebody stabs me, all right. If somebody stabs me, what should I do? I should stab him back. Then I should ask him, why did you stab me?
then I should take Eva's the stupid food. To do like that, even that won't happen. On the contrary, if you can just forgive, forgive that person who has done something wrong for you, it is important that you must forgive, because has no effect. Once you forgive, it will have no effect on you, your goodness, your righteousness. But I think human beings find it difficult to forgive. Normally. But you are all realized force. You are not only human beings. That's why I'm requesting you that remember you have a power to forgive. To forgive everyone who hurts you, who tortures you, who troubles you. How far can he go? Just think of forgiving. And you'll be amazed. He will change. He will change. And you will also enjoy yourself. It's a difficult thing for people to understand. But just try what I'm saying. If somebody does any harm to you, just forgive that person and see the reaction. Reaction in that person and in yourself. What happens? But if you want to carry the burden of anger or with stupidity, whatever it is, then you are unnecessarily loaded with useless things. We should not waste our energy on deciding what's wrong, what did he do, and what you should do to him. That we should not. Just leave him alone. And you just forgive, say that I forgive. Look at Christ, such a powerful person, such a powerful God. And when he was crucified, how he asked for forgiveness for them. Why did he do it? Because that has power. Saying forgive, it's very powerful. You don't lose your power, but on the contrary, you go higher in your power. You go higher in your personality. Just forgive. As simple as that. To say that I forgive. Just like that. That's how I live. Because people have their own whims. And they do whatever they like. But I don't get angry on that point. And I'm not upset on that point. Neither am I concerned. I just say, I forgive. That's all. And you'll be amazed within myself. It so helps so much. Really, really helpful.
So this is a very big quality for which today is a special day. On the cross, Christ said that, oh God, forgive them because they don't know what they are doing. On the cross, where he was dying, he said this. And what we have to learn is to forgive. For our sake, not for others. This helps us. If we forgive, this will help us very much within ourselves. This is the message for today. And permanently. Permanently. Always, if you are angry with anyone, just say, I forgive you. If you find somebody hurting you or drugging you or torturing you, how will you overcome it? Just forgive. Just forgive. This is the only way. Today, that's why it's a very important day for us. And I'm so very happy there are all of us are here and then I can speak to you. Thank you. कुछ समय ध्यान में बैठते हैं। चित्त को सहस्रार पर स्थित रखते हुए प्रार्थना करते हैं। श्री माता जी, ईस्टर डे के इस शुभ दिन पर विश्व के सभी भाई और बहनों की ओर से आपके श्री चरणों पर हृदयपूर्वक प्रणाम। श्री माता जी, आज के इस शुभ दिन पर उपस्थित सभी सहजी भाई बहन आपके श्री चरणों पर पुष्प अर्पण करते हुए आपका पूजन करना चाहते हैं। कृपावंत होकर हमें अनुमति प्रदान करें। आज के इस पूजन में हम सभी सजीव भाई बहनों में हृदय से क्षमा करने की शक्ति प्रस्थापित कीजिए। यहीं आपके श्री चरणों पर हम विनती करते हैं। Your Holiness, Shri Mataji, on this auspicious occasion of Easter, we all the Sahaja Yogis of the world offer
our salutations at your lotus feet. Your Holiness Sri Mataji, on this auspicious occasion, we would like to offer puja to your form of Sri Jesus Christ by offering flowers at your lotus feet. Kindly grant us the permission to perform this puja. Your Holiness Sri Mataji, kindly bless us by the establishment of the principle of love, compassion, and forgiveness in our heart. Jai Shri Mataji. सामूहिकता में श्री गणेश अतर शीर्ष का पठन करते हैं। ओम नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षात् आत्मासि नित्यं मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात् अवदक्षिणात् अवश्च ऊर्ध्वात् अवाधरात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वं आनन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नवः त्वं चत्वारि वाक्प्रदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधार स्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मास्त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वं इन्द्रस्त्वं अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरोम् गणादीं पूर्वमुच्चार्य वर्णादीं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण रुद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरु
रूपम अकारो मध्यम रूपम अनुस्वारः च अंत्य रूपम बिंदुः उत्तर रूपम नादः संधानम संहिता संधिः सैषा गणेश विद्या गणक ऋषिः निश्रुत गायत्री छंदः गणपतिर्देवता ओम गं गणपतये नमः एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्ते प्रचोदयात् एकदंतं चतुर्हस्तं पाशमांकुशधारिणं रथं च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लंबोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगंधानुलिप्तांगं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकंपिनं देवं जगत्कारणं अच्युतं आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात्परं एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्ते अस्तु लंबोदराय एकदंताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। श्री माता इनके चरणों पर हम पुष्प अर्पण करते हैं। जीसस क्राइस्ट के 21 नाम लिए जाएंगे और उसके पश्चात जीसस क्राइस्ट से संबंधित भजन की प्रस्तुति होगी। नाम इस प्रकार लिया जाएगा, ओम त्वमेव साक्षात श्री नाम नमो नमः। पहला नाम श्री आज्ञा चक्र स्वामी। ओम त्वमेव साक्षात श्री आज्ञा चक्र स्वामी नमो नमः। श्री सूर्य। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री सूर्य नमो नमः। श्री क्षमा प्रदायक। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री क्षमा प्रदायक नमो नमः। श्री क्षमा स्वरूप। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री क्षमा स्वरूप नमो नमः।
श्री शम दम वैराग्य तितिक्षा प्रदायक। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री शम दम वैराग्य तितिक्षा प्रदायक नमो नमः। श्री ओंकार। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री ओंकार नमो नमः। श्री चैतन्य। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री चैतन्य नमो नमः। श्री आदि पुरुष। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री आदि पुरुष नमो नमः। श्री सहस्र शीर्ष। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री सहस्र शीर्ष नमो नमः। श्री सहस्राक्ष। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री सहस्राक्ष नमो नमः। श्री विष्णु। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री विष्णु नमो नमः। श्री विष्णुसुत। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री विष्णुसुत नमो नमः। श्री महाविष्णु। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री महाविष्णु नमो नमः। श्री अनंत कोटि ब्रह्मांड धारक। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री अनंत कोटि ब्रह्मांड धारक नमो नमः। श्री हिरण्यगर्भ। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री हिरण्यगर्भ नमो नमः। श्री पूर्व घोषित। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री पूर्व घोषित नमो नमः। श्री ब्रह्मा विष्णु रुद्र सेवित। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री ब्रह्मा विष्णु रुद्र सेवित नमो नमः। श्री पावित्र्य प्रदायक। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री पावित्र्य प्रदायक नमो नमः। श्री गोपाल। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री गोपाल नमो नमः। श्री गोसेवित। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री गोसेवित नमो नमः। 21वां नाम संपूर्ण मंत्र लेंगे। श्री कृष्ण सुत। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कृष्ण सुत साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः।
Thank you.
मरणच मेले मरणच मेले प्रभु माझे विजयी झाले मरणच मेले Thank you.
श्री माताई के चरणों पर भोग अर्पण करते हैं। क्षमा चाहते हैं, अभी श्री माताई के चरणों पर हार अर्पण करेंगे। भोग की तैयारी की जाए।
लक्ष्मी माता जी को नैवेद्य दिखाया जा रहा है, तो सभी से विनती है कृपया मनी मन प्रार्थना करें, श्री माता जी कृपावंत होकर नैवेद्य का स्वीकार करें। आरती की तैयारी की जाए। आरती के लिए खड़े होते हैं।
दुख से दूर करना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ नमः श्री निर्मला
प्रेयर की प्रस्तुति होगी। आवर फादर हु आर्ट इन हेवन, हैलोड बी thy नेम, thine किंगडम कम, thine विल बी डन ऑन अर्थ एज इट इज इन हेवन, गिव अस दिस डे आवर डेली ब्रेड, एंड फॉरगिव अस आवर trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the power, the kingdom, and the glory, forever and ever. Amen. Bolo Adi Shakti Shri Mataji Shri Nirmala Devi ki jai! शीश झुकाकर नमन करते हैं और कुछ समय ध्यान में बैठते हैं।
चित्त को सहस्रार पर स्थित रखते हुए प्रार्थना करते हैं। आज के पूजन के लिए कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। परम पूज्य श्री माता जी, विश्व के सभी सजी भाई बहनों की ओर से ईस्टर डे के शुभ अवसर पर आपके श्री चरणों पर हृदयपूर्वक प्रणाम। श्री माता जी, आपकी परम कृपा में मानव का पुनरुत्थान संभव है, यह संदेश संपूर्ण विश्व में फैल जाए। प्रेम, करुणा तथा क्षमा की शक्ति हमारे अंदर से निरंतर बहती रहे। हमारा संपूर्ण जीवन नैतिकता से परिपूर्ण हो और विश्व परिवर्तन का यह महान कार्य हमसे माध्यम स्वरूप कार्यान्वित रहे। यही आपके श्री चरणों पर हमारी विनम्र प्रार्थना है। श्री माता जी, कृपावंत होकर हमारे सभी प्रार्थनाओं को स्वीकार करें और हमें आशीर्वादित करें। श्री माता जी, आपके श्री चरणों पर हमारे कोटि कोटि प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम, अनंत कोटि प्रणाम। Your Holiness, Shri Mataji, we thank you from the bottom of our heart for having accepted this puja, which we performed on the auspicious occasion of Easter to your form of Shri Jesus Christ. Your Holiness, Shri Mataji, salutations to you again and again, for having permitted us, for having allowed us to perform this puja. Shri Mataji, through your divine incarnation, you gave humanity the message that just like Shri Jesus Christ, even the resurrection of human beings is possible. Your Holiness, Shri Mataji, we all the Sahayogis of the world pray at your lotus feet that may this message that human resurrection is possible percolate through the masses and percolate throughout the whole world. Shri Mataji, we humbly pray to you to make us your divine instruments to spread the message of love, compassion and forgiveness throughout the whole world. Shri Mataji, salutations to you again and again. Shri Mataji, kindly accept all our prayers and bless us such that we become your divine instruments to spread your divine message across the whole world. Jai Shri Mataji. सामूहिक वंदन। जय श्री माता जी। आज की प्रमुख सूचनाएं प्रसारित होगी और उसके पश्चात केक कटिंग का कार्यक्रम होगा। आज की प्रमुख सूचनाएं इस प्रकार है। श्री माता जी के विश्राम कक्ष पीकॉक रूम से आज ईस्टर डे के अवसर पर सुबह पुष्प अर्पण का
पुष्पार्पण का कार्यक्रम संपन्न हुआ है, इसकी कुछ तस्वीरें देखते हैं। पुणे में 3 अप्रैल से 10 अप्रैल तक सभी धार्मिक स्थल पर पाबंदी और शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक लॉकडाउन की घोषणा जिला प्रशासन से हुई है। इस कारण अगली सूचना आने तक प्रतिष्ठान पुणे में सहजी विजिटर्स न आए, कृपया सहयोग दें। कल के कार्यक्रम इस प्रकार है। सुबह का ध्यान 5:30 बजे से 7 बजे तक प्रसारित होगा। नए साधकों को सहयोग ध्यान सीखने हेतु लर्निंग सहयोगा इस यूट्यूब चैनल पर 5:00 बजे मराठी में सत्र होगा और विषय है श्री माता जी की प्रतिमा का महत्व। शाम का ध्यान 7:00 बजे लाइव प्रसारित होगा। यही आज की सूचनाएं थी। आइए अब केक कटिंग का प्रोग्राम होगा। सभी से विनती है, कृपया खड़े हो जाएं। वी विश ऑल द सहयोगीज ऑफ द वर्ल्ड अ वेरी हैप्पी ईस्टर। केक इज बींग ऑफर्ड एट द लोटस फीट ऑफ मदर। बोलो आदिशक्ति माता जी श्री निर्मला देवी की जय, श्री निर्मला देवी की जय, श्री निर्मला देवी की जय। पुणे म्यूजिक ग्रुप द्वारा एक भजन की प्रस्तुति और उसके पश्चात फिर आज का यह कार्यक्रम पूजन यहाँ पे संपन्न हो जाएगा।
करम करम के तुम श्री आदि शक्ति हो माता, करम करम के तुम श्री आदि शक्ति हो करम करम के तुम श्री आदि शक्ति हो माता। ये इल्तिजा सहजा कबूल हो श्री गणपति, तू ही ईसा मसीह, तू ही श्री गणपति, तू ही रामा मसीह, तू ही श्री गणपति, मेरी माँ निर्मला, मेरी माँ निर्मला, तू ही ईसा मसीह, तू ही श्री गणपति, तू ही ईसा मसीह, तू ही श्री गणपति, मेरी माँ निर्मला, मेरी माँ निर्मला, तू ही ईसा मसीह, तू ही ईसा मसीह, तू ही ईसा मसीह।
कृपा करो हाथ सर पे धरो मेरी माँ निर्मला मेरी माँ निर्मला तू ही ईसा मसीह उपस्थित सभी भाई और बहनों को ईस्टर डे की पुनश्च हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री माता जी। आज का ये कार्यक्रम यहीं पे संपन्न होता है। वरदूतांची सैन्य भरली वरदूतांची सैन्य भरली अनुरागामध्ये प्रीति रमली अनुरागामध्ये प्रीति रमली ओ मरण सरडले प्रभु माझे विजयी झाले
शव गरताची हसू लागली शव गरताची हसू लागली निसर्गाने फुले उधळली निसर्गाने फुले उधळली संत महंत शिरे नवबली संत महंत शिरे नवबली हो भक्त ही नमले प्रभु माझे विजयी धावे भक्त ही नमले प्रभु माझे विजयी धावे मरणच मेले प्रभु माझे नव बाळाला नमन करूया नव बाळाला नमन करूया नव बाळाला नव बाळाला नव बाळाला नव बाळाला नव बाळाला नमन करूया नव सुमनांची माळर पुया सुमनांची माळर पुया गाणी मनोहर त्यास गाऊया गाणी मनोहर त्यास गाऊया हो हृदि मम बसले प्रभु माझे विजयी झाले हृदि मम बसले प्रभु माझे विजयी झाले मरणच मेले प्रभु माझे विजयी झाले मरणच मेले मरणच मेले मरणच मेले प्रभु माझे विजयी